हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बच्चों को सिखाऊंगी साउंड ऑफ ओ। इससे पहले मैं साउंड ए ई आई करा चुकी हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिए, ये बच्चों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो है। ये मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से बनाए, बच्चे इसको ईजिली कैच कर लेंगे, इसको अच्छे से समझ जाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। साउंड ऑफ ओ। साउंड ऑफ ओ। Phonic sound of O is O. O. This is O. ये O हमारा, ये हमारे हैं कॉन्सोनेंट। जब हम वॉवल O को कॉन्सोनेंट से ज्वाइन करेंगे तो हमारी क्या साउंड है, पहले हम इस तरीके से बच्चों को सिखाएंगे जिससे बच्चा पहले 2 लेटर्स को ज्वाइन करके बोलना सीख जाए। ओ, बी सी इज ब, ओ ब, ऑप, ओ d, odd, o, g is g, o, g, og, o, p, p is p, o, p, op, o, t, t is t, o, t, ot, o, x, ox, o, y is y, o, y, oy। अब हम कराएंगे, अब मैं कराऊंगी बच्चों को CBC वर्ड्स। CBC कॉन्सोनेंट, वॉवल, देन कॉन्सोनेंट। 3 लेटर के CBC वर्ड्स होते हैं। तो सबसे पहले हम कराएंगे OB, ऑफ फैमिली वर्ड्स। तो स्टार्ट करते हैं। C से इज क प्लस ऑब, क ऑब, कॉब। ज प्लस ऑब, जॉब। म प्लस ऑब, मॉब। ब प्लस ऑब, बॉब। फ प्लस ऑब, फॉब। ग प्लस ऑब, गॉब। ल ऑब, लॉब। र ऑब, रॉब। नेक्स्ट हमारा है OD, ऑड, ऑड फैमिली वर्ड्स। देखिए इसको, क ऑड, क ऑड, कॉड, प ऑड, पॉड। र ऑड, रॉड। ग ऑड, गॉड। ह ऑड, हॉड। स ऑड, स ऑड, सॉड। ट ऑड, टॉड। म ऑड, मॉड। तो ये हमारे थे ऑड फैमिली वर्ड्स। नेक्स्ट हमारा है OG, ऑग, ऑग फैमिली वर्ड्स। ड ऑग, डॉग। ह ऑग, हॉग। ज ऑग, जॉग। ल ऑग, लॉग। क ऑग, कॉग। म ऑग, मॉग। स ऑग, सॉग। ट ऑग, टॉग। तो ये हमारे हो गए ऑग फैमिली वर्ड्स। नेक्स्ट हम सिखाएंगे, नेक्स्ट मैं सिखाऊंगी आपको OP, ऑफ फैमिली वर्ड्स। ऑप, क ऑप, कॉप। ह ऑप, हॉप। म ऑप, मॉप। प ऑप, पॉप। क ऑप, कॉप। ट ऑप, टॉप। ब ऑप, बॉप। प ऑप, पॉप। ये हमारे हो गए हैं ऑफ फैमिली वर्ड्स। नेक्स्ट है OT, ऑट, ऑट फैमिली वर्ड्स। क ऑट, कॉट। ड ऑट, डॉट। ह ऑट, हॉट। प ऑट, पॉट। ग ऑट, गॉट।
ल, ought lot, न, ought not, र, ought rot, स, ought sought। देखिए इस तरह हमारे ought फैमिली वर्ड्स हैं। अब मैं सिखाऊंगी ऑक्स फैमिली वर्ड्स। ब, ऑक्स, बॉक्स, फ, ऑक्स, फॉक्स, क, ऑक्स, कॉक्स, ल, ऑक्स, ब्लॉक्स, म, ऑक्स, मॉक्स, प, ऑक्स, पॉक्स। लास्ट इज ऑय, ओ वाई, ऑय, ऑय फैमिली वर्ड्स। ब, ऑय, बॉय, ट, ऑय, टॉय, क, ऑय, कॉय, र, ऑय, रॉय, स, ऑय, सॉय। तो इस तरह बच्चे रीडिंग करना सीख जाएंगे ओ साउंड। देखिए आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी वीडियो बेनिफिशियल है और बहुत ही ईजी तरीके से इसमें मैंने बच्चों को सिखाया है। तो उससे प्रैक्टिस कराइए मेरी वीडियो देख के बच्चों को, बच्चे बहुत ही जल्दी कवर कर लेंगे। और इसके आगे मैं अब यू साउंड कराऊंगी। आफ्टर दैट रीडिंग स्टार्ट करूंगी, बच्चों को सिखाऊंगी कि कैसे रीड करेंगे। तो अगर आप मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए प्लीज़, और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हैव ए नाइस डे, बाय बाय।